तो अभी जाना है, एक विंडो एसी है जो प्रॉब्लम ये है कि आवाज़ भी करता है और हवा के साथ उसमें पानी भी आता है। चलिए देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। सर्विस मशीन साथ में ले लिए, चलते हैं क्या प्रॉब्लम है देखते हैं, सॉल्व करते हैं, मिलते हैं आगे। कूलिंग कर रहा है। आवाज़ कभी कभी करता है। नहीं, हमेशा जैसे आप चलाओगे छींटे भी मार रहा है, अगर आप देखोगे यहाँ तक मार रहा है। ये जो आवाज़ है इसको बोल रहे हो, हल्की हल्की आवाज़ जो आ रही है। तो गाइस कूलिंग भी एकदम प्रॉपर है इसमें, और बस ब्लोअर के साथ में पानी आता है और आवाज़ ऐसा है जैसे ब्लेड इसका लग रहा हो। बाकी उतारते हैं और चेक करते हैं। यहाँ उतार लिए इसको, बाकी इसको खोलते हैं और देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। पानी का तो ये इसमें कचरा है, पानी इसका ड्रेन नहीं हो रहा अच्छे से, तो सर्विस कर देंगे पहले इसका। लेकिन आवाज़ का देख लेते हैं कहाँ से आवाज़ आती है। तो गाइस इसकी आवाज़ की जो प्रॉब्लम है उसका भी पता चल चुका है। ये देखिए मैं अभी आपको दिखाता हूँ। इसका जो ब्लेड है ना, वो इसकी शाफ्ट में से लूज़ है थोड़ा, और वो बस थोड़ा सा हिलता है जब स्लो में चलता है। ये देखिए, तभी ये इधर उधर टच होता है और आवाज़ करता है। ब्लेड इसका ढीला पड़ा है पूरा बाहर। ये ब्लेड की आवाज़ थी। बाकी इसको खोलते हैं और देखते हैं अंदर क्या है। ये टूटा है या खुला है, इसका नट खुला है, क्या हुआ है वो खुलकर ही पता चलेगा इसका। लेकिन ये क्लियर हो गया कि आवाज़ सिर्फ इसी की है। हाँ, इसका ये ब्लेड जो है ना ढीला है और लूज़ हो रहा है, पूरा निकला हुआ है बाहर को। और देखना पड़ेगा, इधर तो इसका नट खुल गया है जो लगा होता है बाहर, खोल के देखना पड़ेगा। खोलो इसको, पेचकस लो। बाकी पानी क्यों भर रहा था? पानी इसका ड्रेन नहीं हो रहा था, ये कचरा वगैरह फंस गया है इसमें कहीं पे, उसको क्लीन करना पड़ेगा उसके बाद। क्योंकि यहीं पे पानी भर गया तो वो ब्लोअर के साथ में आ रहा था। ये ब्लोअर है इसका। खोलो।
तो गाइस जो ब्लेड वाली प्रॉब्लम थी आवाज़ करने वाली, वो तो सॉल्व हो चुकी है। इसमें नेट भी नहीं था, क्लिप था जो लॉक करने के लिए लगा होता है, वो थोड़ा लूज़ हो गया था, बाहर की तरफ निकल गया था। उसको सही से लगा दिया है और ये फिट हो गया है। अब बाकी इसकी सर्विस का देख लेते हैं। जो इसमें कचरा फंसा हुआ था जिसकी वजह से पानी नहीं जा रहा था बाहर, और वो यहीं पर इकट्ठा होकर ब्लोअर के साथ बाहर की तरफ आ रहा था। अब इसको ब्लॉकेज खोलते हैं इसका, और सर्विस की ज़रूरत पड़ती है, सर्विस करते हैं क्योंकि काफ़ी गंदा हो रहा है। सर्विस कर देंगे अच्छे से और लगा देंगे। चलिए सर्विस करते हैं पहले। तो भाई सर्विस भी हो गई है और इसका ब्लेड भी फिट हो गया है। बस अब इसको पैक कर रहे हैं और लगा देंगे। बिल्कुल क्लीन हो चुकी है सर्विस होके। पानी की भी प्रॉब्लम नहीं आएगी और ना ही आवाज़ की प्रॉब्लम होगी। तो अब इसको फिट कर दिया है, ऊपर की ग्रिल भी लगा दी है, बाकी फ़िल्टर रह गया है इसका। इसको चलाकर एक बार पानी का देख लेते हैं, पानी तो नहीं आ रहा साथ में। चेक कर लिया अच्छी तरीके से, वैसे पानी रुका हुआ नहीं है तो आएगा भी नहीं, लेकिन एक बार फिर भी चेक कर लेते हैं। तो चेक कर लिया अच्छे से, कहीं कुछ नहीं है, अच्छा चल रहा है, कूलिंग भी प्रॉपर कर रहा है। इसका फ़िल्टर लगाते हैं, पैक करते हैं और चलते हैं। तो यहाँ का काम फिनिश हो चुका है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।